आज टॉपिक नंबर फाइव है लेक्चर नंबर वन जिसमें हम पढ़ेंगे फोर्स एंड मशीन्स के बारे में तो फोर्स क्या होता है किसी भी चीज़ को अपनी तरफ खींचना या फिर कुछ चीज़ों को अपने से यानी खुद से दूर करना उनको धक्का देना तो उसे फोर्स कहा जाता है दैट मीन्स पुश एंड पुल इज़ कॉल्ड फोर्स पुश करना या पुल करने को हम कहते हैं कि ये फोर्स है अब फोर्स में जैसे कि कुछ चीज़ें होती हैं वो मूव करती हैं तब जब हम उसको पुश करते हैं या फिर पुल करते हैं जैसे हमारे ट्रॉली ट्रॉली को हम पुश करेंगे तो ये क्या करेगी मूव करेगी इस तरह से ही एरोप्लेन है नट क्रेकर है तो मेन बात कि वो फोर्स ही होता है जिसकी वजह से कोई चीज़ें जो हैं वो मूव करती हैं क्यों मूव करती हैं काज ऑफ द फोर्स फोर्स को तो हम देख नहीं सकते जस्ट हम उसे क्या करते हैं फील कर सकते हैं तो जब भी हम किसी भी चीज़ों पे फोर्स लगाते हैं तो फोर्स क्या करता है आ, किसी भी चीज़ों का शेप भी चेंज कर सकता है वो तो कैसे अगर हमारे पास जैसे कि रबड़ है ठीक है हेयर बैंड वाला जो होता है वो हेयर बैंड है रबड़ बैंड है तो रबड़ बैंड को जब हमने दोनों हाथों से उंगलियों में लगा के उसको जो है खींचा हुआ होता है तो वो लॉन्ग हो जाता है लॉन्गर हो जाता है वो जो रबड़ होता है लॉन्गर हो जाता है तो इसमें क्यों हुआ ये क्योंकि एक्सटेंड एक्सर्टिंग फ़ोर्स हमने इसमें यूज़ किया होता है खींचा हुआ होता है तभी वो लॉन्ग हो जाता है इसी तरह ही अगर फोर्स की बात करें कि कुछ चीज़ें जैसे किले वग़ैरह है या रबड़ सॉफ्ट चीज़ें होती हैं रबड़ है, रबड है आ, तो उनको हम स्ट्रेच करेंगे या फिर स्क्वीज करेंगे स्क्वीज करेंगे यानी दबाएंगे दोनों हाथों से उसको बीच में रख के तो वो क्या हो जाती है शॉर्ट चीज़ हो जाती है यानी वो कंप्रेस्ड फोर्स हमने लगाया हुआ है लॉन्गर करने के लिए एक्सर्टिंग फोर्स और उसको शॉर्टर करने के लिए कंप्रेस्ड फोर्स यूज़ किया जाता है जिनकी वजह से फिर उनका जो है शेप चेंज हो जाता है उसके बाद हम बात करेंगे स्पीड की तो स्पीड क्या होती है स्पीड वो चीज़ होती है हमें बताती है कि कोई भी चीज़ जो मूव कर रही है वो कितनी फास्ट है कितनी तेज़ी के साथ वो मूव कर रही है उसे हम कहते हैं स्पीड स्पीड यानी कि किसी भी चीज़ की तेज़ी तो स्पीड को भी मैयर किया जाता है इसका फार्मूला होता है डिस्टेंस होता है फिर उसकी स्पीड होती है फिर दोनों को जो है मल्टीप्लाई किया जाता है टाइम के साथ के कितना टाइम लगा और फिर जो है उनका रिज़ल्ट हमें मिलता है और इसके अलावा है फ़ोर्स वर्क इन पेयर अब जो फोर्स होता है ये किस तरह से काम करता है तो ये हमेशा पेयर में ही काम करता है पेयर यानी कि यानी कि दो एक्शंस जैसे कि हम किसी भी चीज़ पे कोई एक्शन कर रहे हैं तो उसके बदले में क्या होता है रिएक्शन भी मिलता है यानी कि ये दोनों पेयर बन गए इसी वजह से कहा जाता है कि फोर्स पेयर में काम करता है उस पर एक्शन करेंगे तो फिर उसका रिएक्शन मिलता ही मिलता है उसके बाद है अपथ्रस्ट तो अपथ्रस्ट क्या है अपथ्रस्ट एक नाम है फोर्स का ठीक है अपथ्रस्ट इस नाम है फोर्स का आप जैसे कि बलून होता है तो उस बलून में हाइड्रोजन फिलअप की जाती है ताकि वो फिर राइस कर सके उड़ सके तो उसमें क्या होता है अपथ्रस्ट होता है तो ये फोर्स हो गया अपथ्रस्ट फोर्स उसमें और उसके बाद जैसे कि हमारे टॉपिक में था ये तो फोर्स था अब मशीन्स को देख लेते हैं कि मशीन्स क्या होती हैं तो मशीन्स तो भाई कॉमनली हर जगह पे मौजूद हैं हर टाइम में मौजूद हैं, हम घरों पे यूज़ करते हैं कई सारी जगहों में रोड्स में सीज में एयर्स में बाईसकल्स कार्स वॉशिंग मशीन क्लोथस एरोप्लेंस कई सारी ऐसी चीज़ें हैं क्लॉक्स वगैरह तो उनमें मशीन्स का इस्तेमाल होता है अब मशीन्स की वजह से ही हमारे काम जो होते हैं बहुत इजी काम हो गए हैं इसकी वजह से हमारी हेल्प हो गई होती है अब तो मशीन्स तो हैं ठीक है हैं हेल्प करती हैं तो मशीन्स भी खुद काम नहीं करती हैं बल्कि इनको भी नीड होती है फोर्स की तभी वो मूव करेंगी और फिर हमारे लिए वर्क करेंगी मशीन्स तो काफ़ी सारी हैं जिनको आ, काम करने के लिए एनर्जी चाहिए होती है जैसे हमारी कार वग़ैरह तो पेट्रोल वग़ैरह डलवाते हैं जैसे अब बात आती है सिंपल मशीन्स भी होती हैं सिंपल मशीन्स हमने पहले भी पढ़ी थी काफ़ी सारी हमारी ज़िंदगी में सिंपल मशीन्स हैं जैसे कि नाइफ छुरी और इसके अलावा स्पून ऐसी सिंपल बहुत सारी हमारे आसपास चीज़ें हैं जो कि सिंपल मशीन कहलाती हैं और सिंपल मशीन के, के काइंड्स भी हमने पढ़े थे जिसमें हमने लीवर के बारे में पढ़ा था कि लीवर क्या होता है पुली क्या होती है तो क्या करते हैं इनमें भी फोर्स लगाया जाता है तभी ही मशीन्स काम करती हैं हॉप इज दिस टॉपिक इज़ क्लियर टू यू साथ साथ मेरे वीडियो को लाइक करें डोंट फॉर्गेट टू प्रेस बेल आइकन टू सब्सक्राइब माय चैनल फॉर मोर वीडियोस टिल देन स्टे कनेक्टेड कीप लर्निंग जजाकल्ला